शाहाबाद में आज दोपहर अचानक मौसम ने लिया करवट। तेज आंधी, मूसलधार बारिश और जोरदार गरज के साथ आई बिजली की गड़गड़ाहट ने पूरे शहर को हिला दिया। तेज हवाओं से कई पेड़ और बिजली के खंभे गिर गए, जिससे कुछ इलाकों में बिजली बाधित हो गई। लोगों को सड़क पर चलना मुश्किल हो गया और दुकानों को जल्दी बंद करना पड़ा। हमारी टीम ने मौके से कुछ ज़बरदस्त दृश्य कैद किए हैं, जो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। ऐसे मौसम में कृपया सावधानी बरतें और सुरक्षित स्थान पर रहें। मौसम की और अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए।